वुल्फ मैजिक बिगिन नाउ एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल स्विच वर्ड है जिससे आप इजीली और इंस्टेंटली अपनी किसी भी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। ये स्विच वर्ड वुल्फ स्पिरिट का जो एनर्जी है उसको इन्वोक करता है। तो आपका जो भी विश है उससे रिलेटेड एक पॉजिटिव इंटेंशन अपने माइंड में सेट कीजिए। देन ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस कीजिए वुल्फ को कि थैंक यू सो मच वुल्फ मेरा ये विश पूरा कर देने के लिए। उसके बाद इस स्विच वर्ड को चैंट कीजिए मिनिमम 30 टू 40 मिनट्स। आप एक बार में भी इसको चैन कर सकते हैं या फिर आप 10 मिनट्स करके गैप दे देकर भी स्विच वर्ड को चैन कर सकते हैं। आप उठते बैठते चलते फिरते किसी भी तरीके से इसको चैन कर सकते हैं। 21 डेज तक इसको चैन कीजिए और फिर देखिए आपका जो भी विश है वो कैसे पूरा होता है।